I hope you know me. In case you don't, my name is Jasveer Singh and welcome to my YouTube channel. In this video, we are going to talk about reading, academic reading. ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਈਲੈਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕੈਡਮਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰਗਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਰੀਜਨਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਜਰ ਦੋ ਕੌਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨਾ ਮੈਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਰਿਆ ਹੈਗਾ ਅਕੈਡਮਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਨੂੰ ਆਈਦਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਵੀਕ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀਕ ਆ ਉਹ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨੂੰ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਹੀ ਆ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਕਨੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਕਸ ਕਰਦੇ ਆ ਕੀਵਰਡਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਲਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੈਸੇਜ ਨੂੰ ਥੋਰਲੀ ਰੀਡ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਦੋ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੂਸਰੀ ਟੈਕਨੀਕ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਵੈਸੇ ਮੈਂ 1-to-1 ਰੀਡਿੰਗ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈਂਦਾ ਹੈਗਾ ਬੱਚੇ ਦੀ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸ ਹੈਗੀ ਆ 1-to-1 ਅਤੇ ਉਸ 1-to-1 ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਐਟਲੀਸਟ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੇਰਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਟੈਕਨੀਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਇੰਟਰਸਟਡ ਯੂ ਕੈਨ ਆਸਕ ਫਾਰ 1-to-1 ਰੀਡਿੰਗ ਕਲਾਸ ਅਤੇ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਨੈਕਸਟ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਇਜ਼ ਫਾਰ ਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਲਈ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੈਂਬਰਿਜ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਬੁੱਕਲੈਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਅਤੇ ਫਿਲ ਇਨ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਅਤੇ ਪੈਸੇਜਿਸ ਹੈਗੇ ਆ ਮੈਨੇ ਕੈਂਬਰਿਜ ਦੀਆਂ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਰੀਡਿੰਗ ਬੂਸਟਰ 1 ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਰੀਡਿੰਗ ਬੂਸਟਰ 1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਸੇਮ ਟਾਈਪ ਦੇ ਪੈਸੇ ਚੱਕੇ ਆ ਸੇਮ ਟਾਈਪ ਆਈ ਮੀਨ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨੋਟ ਗਿਵਨ ਅਤੇ ਫਿਲ ਇਨ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਹੋਵੇ 10 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 8 ਵਾਰ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਪੈਸੇ ਵਿੱਚ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨੋਟ ਗਿਵਨ ਅਤੇ ਫਿਲ ਇਨ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 5 ਪੈਸੇ ਉਸ ਸੇਮ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਚੱਕੇ ਹੈਗੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸੈਂਟੈਂਸ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਿਆ ਪੂਰੇ ਪੈਸੇਜ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਬੱਚਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ ਉਸ ਸੈਂਟੈਂਸ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾਵੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਉਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸਨੂੰ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲਰਨ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਵੋਕੈਬ ਲਰਨ ਹੋਊਗੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਐਡ ਹੋਣੀ ਜਾਣੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਦੀ ਲਿਸਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਅਤੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਜਾਓ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੇ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈਗੀ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੂੰ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਟਾਈਮਰ ਲਗਾਓ 25 ਮਿੰਟ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈਗੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਰੀਡ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਰੀਡ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਰੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ ਆਊਗਾ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਬਿਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਦੀ PDF ਫਾਈਲ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਬਿਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਜਾਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਹੋਊਗਾ ਤੁਸੀਂ ਉਸ PDF ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਊਟ ਕਢਵਾ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਰੋ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ ਗਈ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਉਹਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੈਚ ਮੇਰਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਆਈਲਟਸ ਬੈਚ ਹੈਗਾ ਉਹ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਬੈਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਸਕੋਰ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀਕ ਸੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਕਰੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਨਸਰ ਲੱਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਤਾਂ 13 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੋਰ ਦੈਨ 10 ਸਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਆਫਟਰ ਡੂਇੰਗ 5 ਪੈਸੇਜਿਸ 5 ਪੈਸੇਜ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੈਕਸਟ ਪੈਸੇਜ ਨੂੰ ਟਰਾਈ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਅੱਛਾ ਸਕੋਰ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋ ਤਾਂ ਬੇਸਿਕਸ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਰੀਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਸਕੋਰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ੋਰਟਕੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ
बहुत ही मिसगाइड कराया जा रहा हैगा। यूट्यूब ते लोग वीडियोस पा देंदे हैगे कि तुसी वीडियो देखो जी, थोड़े 5 तो 7 बैन हो जाणगे, 5 तो 9 बैन हो जाणगे। पर प्लीज, इफ यू आर स्ट्रगलिंग विद 5 बैंड, छोटे रीडिंग जो 5 बैंड नहीं आ रहे, 5 तो भी थले आ, 5.5 स्टक हो, तुसी मैनू अपने दिल ते हाथ रख के दसो कि सानू 9 बैंड चाहिए रीडिंग विचों या 7 चाहिए आ। अज सानू रीडिंग में सिर्फ 6 बैंड लोड आ, 6.5 की लोड आ। सो उस चीज़ ते पहुंचने लिए, अद्धा बैंड इंप्रूव करने लिए सानू फाउंडेशन जो बेसिक इंग्लिश हैगी उत्ते काम करना चाहिए, रादर दैन किसी शॉर्टकट पिछे भजन का या कोई की वर्ड्स ते रिलाई करन दा। की वर्ड वीक स्टूडेंट लिए ज़्यादा यूजफुल नहीं है, वो तुक्का हैगा, समटाइम्स काम कर जे, सम मेजोरिटी ऑफ द टाइम की वर्ड्स काम नहीं कर दे। सो लेट्स स्टार्ट विद अवर पैसेज। सो इस पैसेज नूं पहला आप मैं एक लाइन की ट्रांसलेशन करदा, उस तो बाद जो मैं सू प्रोसीजर समझाया हैगा, फिर तुसी खुद ये क्वेश्चन फाइंड आउट करने की कोशिश करनी हैगी है। ओके चलो आप ट्रांसलेशन करते हैं जी। नेटमैग अवेलुएबल स्पाइस, वैल्यूएबल स्पाइस, स्पाइस मतलब होंगे आ मिर्च नू कह देंगे स्पाइस। ओके सो वी विल स्टार्ट विद द फर्स्ट सेंटेंस, दैट इज द नटमैग ट्री मरीशियस फ्रेग्रेंस इज अ लार्ज एवरग्रीन ट्री native to South East Asia। थोड़ा इन वड्डा कर लेने हैं। द नटमेग ट्री, मैं फर्स्ट सेंटेंस पढ़ रहे हैं, द नटमेग ट्री मरीशियस फ्रैग्रेंस इज अ लार्ज एवरग्रीन ट्री नेटिव टू साउथ एशिया। नटमेग एक ट्री का नाम आ जिहड़ा कि इज अ लार्ज एवरग्रीन ट्री, अ लार्ज एवरग्रीन ट्री, लार्ज बहुत वड्डा, एवरग्रीन जरा सारा साल ही, यानी कि जिद जरा ग्रीन रहता मतलब पत्ते रेंदे ही रेंदे उहदे उत्ते, नेटिव टू साउथ ईस्ट एशिया। साउथ नेटिव मतलब हुंदा है निवासी, साउथ एशिया का निवासी है, यानी कि साउथ ईस्ट एशिया दे विच इह जरा नेटवर्क ट्री है पाया जाता है। अगे अंटिल द लेट 18th सेंचुरी, until the late 18th century it only grew in one place in the world, full stop। until the late 18th century yani ke 18th century de yani ke 18th century tak, until the late century, late yani ke 18th sadi de end tak, it only grew in one place in the world, eh sirf ek hi place vich paida hunda si इन द वर्ल्ड, दुनिया के केड़ी सी प्लेस, वो दो बिंदियां ला के फिर वो दसी होगी केड़ी प्लेस आ। अ स्माल ग्रुप ऑफ आइलैंड्स इन द बंडा सी, बंडा सी कोई सी सी का नाम आ बंडा सी, स्माल ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, इनू इजलैंड पढ़ते कई बच्चे पर यह आइलैंड हैगा, आइलैंड आइलैंड टापू नू कहंदे आ, ग्रुप ऑफ टापू सी जिथे मीनज यह पैदा हुंदा सी, पार्ट ऑफ द मल्यूकस, पार्ट ऑफ द मल्यूकस और स्पाइस आइलैंड इन नॉर्दन ईस्टर्न इंडोनेशिया, तो कुछ पार्ट के कित होर जगह के भी यानि कि यह हैगा सी, यदि यानी कि इनफॉर्मेशन आ बनता सी कि पार्ट ऑफ द मल्यूकस, ये भी किसी स्पेस का नाम आ, मल्यूकस किसी स्पेस का नाम हैगा आ, स्पाइस आइलैंड जहाँ स्पाइस आइलैंड कहते सी इन नॉर्थ ईस्टर्न इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के नॉर्थन ईस्टर्न एरिया की गल हो रही है, सारा वो लोकेशन बारे दसिया हुआ। द ट्री इज थिकली ब्रांच्ड विद डेंस फॉलेज ऑफ टफ डार्क ग्रीन ओवल लीव्स एंड प्रोड्यूस स्मॉल येलो वेल शेप्ड फ्लावर्स एंड पेल येलो पीयर शेप्ड फ्रूट। ठीक है जी, मैं पूरा सेंटेंस पढ़ा करूँ एक बार, हुण तुसी वीडियो नूं पॉज करके खुद पंजाबी बनाउण दी कोशिश करो, तो फिर उस बाद वीडियो नूं प्ले करो, तो जो मैंने पंजाबी बनाई उहदे नाल तुसी कंपेयर कर सकते हैगे। द ट्री इज थिकली ब्रांचड, थिकली मतलब बहुत ही ज़्यादा संघना ब्रांचड सी, काफ़ी ज़्यादा उस ब्रांच सी, विद डेंस फोलेज ऑफ, फोलेज आपां दस्सिया सी पत्तियां दे झुंड नूं, यानी कि फोलेज कहंदे आ आपां जिहड़ी अपनी
300 ਵਰਡਸ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਕਰੇ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਆ ਵਕੈਬ ਦੇ, ਫਸਟ 300 ਵਰਡਸ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਹੈਗੇ ਆ। ਤਾਂ ਡੈਂਸ ਮਤਲਬ ਸੰਘਣੇ, ਜਿਹੜੇ ਸੰਘਣੇ ਪੱਤਿਆਂ ਦਾ ਝੁੰਡ ਸੀ। ਆਫ ਟਫ ਡਾਰਕ ਗ੍ਰੀਨ ਓਵਲ ਲੀਵਸ, ਟਫ ਥੋੜ੍ਹੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਾਰਡ ਹਾਰਡ ਪੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਡਾਰਕ ਗ੍ਰੀਨ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਓਵਲ ਲੀਵਸ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੇਪ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਓਵਲ ਸ਼ੇਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਰਕੂਲਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਓਵਲ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਓਵਲ ਕਲਰ ਦੇ ਇਹਦੇ ਇਹਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਲੀਵਸ ਸੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਿਸ ਸਮਾਲ ਯੈਲੋ ਵੈਲ ਸ਼ੇਪਡ ਫਲਾਰਸ, ਅਤੇ ਫਲਾਰ ਵੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਮਾਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਯੈਲੋ ਕਲਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਬੈਲ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਘੰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਘੰਟੀ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਐਂਡ ਪੇਲ ਯੈਲੋ ਪੀਅਰ ਸ਼ੇਪਡ ਫਰੂਟ, ਪੀਅਰ ਆਪਾਂ ਪੀਅਰ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਨਾਸਪਾਤੀ ਨੂੰ, ਨਾਸਪਾਤੀ ਦੇ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਇਹਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫਰੂਟ ਲੱਗਦੇ ਹੈਗੇ ਇਹਨੂੰ। ਦ ਫਰੂਟ ਇਜ਼ ਇਨਕੇਸਡ ਇਨ ਅ ਫਲੈਸ਼ੀ ਹਸਕ, ਇਨਕੇਸਡ ਆਪਾਂ ਕਰਿਆ ਸੀ, ਇਨਕੇਸਡ ਸ਼ਬਦ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਹੋਊਗਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਕੈਬ ਕਰੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਇਨਕੇਸਡ, ਇਨਕੇਸਡ ਮਤਲਬ ਕਵਰ ਕਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਦ ਫਰੂਟ ਇਜ਼ ਇਨਕੇਸਡ ਇਨ ਅ ਫਲੈਸ਼ੀ ਹਸਕ, ਫਲੈਸ਼ੀ ਹਸਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ, ਹਸਕ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਭੁੱਕੀ ਕਰਿਆ ਸੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ, ਤਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਭੁੱਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਵੈਨ ਦ ਫਰੂਟ ਇਜ਼ ਰਾਈਪ, ਦ ਦਿਸ ਹਸਕ ਸਪਲਿਟਸ ਇਨ ਟੂ ਟੂ ਹਾਫਸ, ਇਹ ਹੁਣ ਹਾਫਸ ਅਲੋਂਗ ਅ ਰਿਜ ਰਨਿੰਗ ਦ ਲੈਂਥ ਆਫ ਦ ਫਰੂਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਗੇਨ। ਵੈਨ ਦ ਫਰੂਟ ਇਜ਼ ਰਿਪ ਦਿਸ ਰਾਈਪ ਸੋਰੀ ਨੋਟ ਰਾਈਪ ਵੈਨ ਦ ਫਰੂਟ ਇਜ਼ ਰਾਈਪ ਨੋਟ ਰਿਪ ਰਾਈਪ ਵੈਨ ਦ ਫਰੂਟ ਇਜ਼ ਰਾਈਪ ਦ ਹਸਕ ਸਪਲਿਟਸ ਇਨ ਟੂ ਟੂ ਹਾਫਸ ਅਲੋਂਗ ਅ ਰਿਜ ਰਨਿੰਗ ਦ ਲੈਂਥ ਆਫ ਦ ਫਰੂਟ, ਜਿਹੜੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਫਰੂਟ ਪੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਵੈਨ ਦ ਫਰੂਟ ਰਿਪ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਪੱਕਣਾ, ਰਾਇਪ ਰਿਪ ਰਿਪਨ ਥ੍ਰੀ ਵਰਬ ਦੀਆਂ ਫੋਰਮ ਨੇ, ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ। ਰਾਇਪ ਹੁੰਦਾ ਪੱਕਣਾ। ਦਿਸ ਹਸਕ ਸਪਲਿਟਸ ਇਨ ਟੂ ਟੂ ਹਾਫਸ, ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਹਾਫ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਬਹੁ ਵਚਨ ਆ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਐੱਸ ਲਗਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਐੱਸ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਹਾਫਸ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਹਾਫਸ ਹਾਫਸ ਅਲੋਂਗ ਅ ਰਿਜ ਰਨਿੰਗ ਦ ਲੈਂਥ ਆਫ ਦ ਫਰੂਟ। ਰਿਜ ਮਤਲਬ ਜਿਵੇਂ ਫਰੂਟ ਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਆੜੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਆੜੂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਪੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੂਰਾ ਸਰਕੂਲਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉੱਥੋਂ। ਰਿਜ ਰਿਜ ਰਨਿੰਗ ਦ ਲੈਂਥ ਆਫ ਦ ਫਰੂਟ, ਰਿਜ ਵੈਸੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਘਾਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਰਿਜ ਇੱਥੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਸੈਂਸ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਆੜੂ ਦੇ ਕਨਸੈਪਟ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਜਿਵੇਂ ਆੜੂ ਫਰੂਟ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪੱਕ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਇਨਸਾਈਡ ਇਜ਼ ਅ ਪਰਪਲ ਬਰਾਊਨ ਸਾਈਨੀ ਸ਼ੀਡ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰਲੀ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪਰਪਲ ਸਾਈਨੀ ਸ਼ੀਡ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਵਾਲਾ। ਇਨਸਾਈਡ ਇਜ਼ ਅ ਪਰਪਲ ਬਰਾਊਨ ਸ਼ਾਈਨੀ ਸੀਡ 2 to 3 centimeter ਲੌਂਗ ਬਾਏ ਅਬਾਊਟ 2 centimeter ਅਕਰੋਸ, ਸਰਾਊਂਡਡ ਬਾਏ ਅ ਲੇਸੀ ਰੈੱਡ ਐਂਡ ਕ੍ਰਿਜ਼ਮ ਕਵਰਿੰਗ ਕਾਲਡ ਐਨ ਐਰਲ, ਉਹਨੂੰ ਐਰਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਈਡ ਹੁੰਦਾ, ਇਨਸਾਈਡ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਫਰੂਟ ਦੇ ਇਨਸਾਈਡ ਇੱਕ ਸੀਡ ਮਿਲਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਪਲ ਕਲਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਬਰਾਊਨ ਅਤੇ ਸ਼ਾਈਨੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੀ ਲੈਂਥ ਦੱਸੀ ਹੈ 2 to 3 centimeter ਲੌਂਗ ਹੁੰਦਾ, ਅਬਾਊਟ 2 centimeter ਅਕਰੋਸ, ਅਕਰੋਸ ਮਤਲਬ ਚੌੜਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਲੈਂਥ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਚੌੜਾਈ, ਅਕਰੋਸ ਨੂੰ ਚੌੜਾਈ ਕਹਿਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਸਰਾਊਂਡਡ ਬਾਏ ਆ ਲੈਸੀ ਰੈੱਡ ਕ੍ਰਿਜ਼ਮ ਕਵਰਿੰਗ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਕਵਰ ਕਰਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀਡ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਕਵਰ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਕਾਲਡ ਐਨ ਐਰਲ, ਉਹਨੂੰ ਐਰਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ ਸੋਰਸਿਸ ਆਫ 2 spices, ਇਹ 2 sources ਹਨ। ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ ਸੋਰਸਿਸ ਆਫ 2 spices, ਨਟਮੈਗ ਐਂਡ ਮੇਸ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ 2 ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਸੀਡ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਐਰਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ ਸੋਰਸਿਸ ਆਫ 2 spices, ਨਟਮੈਗ ਐਂਡ ਮੇਸ, ਇਹ 2 spices ਨੇ, ਨਟਮੈਗ ਅਤੇ ਮੇਸ। ਦ ਫਾਰਮਰ ਬੀਂਗ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਫਾਰ ਦ ਡਰਾਈਡ ਸੀਡ, ਫਰੋਮ ਦ ਡਰਾਈਡ ਸੀਡ, ਫਾਰਮਰ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲਾ, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਟਮੈਗ ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਆ, ਫਾਰਮਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਟਮੈਗ ਆ ਉਹ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਡਰਾਈਡ ਸੀਡ ਤੋਂ। ਐਂਡ ਦ ਲੇਟਰ ਫਰੋਮ ਦ ਐਰਲ, ਜਿਹੜਾ ਲੇਟਰ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲਾ ਹੈਗਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਮੇਸ ਆ ਉਹ ਲੇਟਰ ਆ, ਫਾਰਮਰ ਕੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ, ਇਹ ਐਰਲ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ 1।
नटमैग वॉज अ हाईली प्राइज्ड, आप ये वाला पैसे कर रहे हैं जी आप हूँ नैक्सट पैसे है जरा ये वाला इतों तो लैके इत तक पढ़ने की कोशिश करा फुल स्टॉप तक। नटमैग वॉज हाईली प्राइज्ड एंड कॉस्टली इनग्रीडियंट्स इन यूरोपियन कुजीन इन द मिडल एजेस एंड वॉज यूज एज अ फ्लेवरिंग मेडिसिनियल एंड प्रजरवेटिव एजेंट। ठीक है जी, जरा नटमैग से नटमैग जरा एक तरह का स्पाइस हैगा है वॉज अ हाईली प्राइज्ड, वॉज अ हाईली प्राइज मतलब बहुत ज़्यादा कॉस्टली सी, बहुत ज़्यादा प्राइस सी, हाईली प्राइज जी प्राइस बहुत ज़्यादा सी। एंड कॉस्टली इनग्रीडियंट नटमैग वॉज, इन देखो इन लिखा किमें हो नटमैग वॉज वॉज बचालिया गया आई हाईली अ हाईली प्राइज्ड एंड कॉस्टली, ये एडजेक्टिव हाईली प्राइज्ड एंड कॉस्टली इनग्रीडियंट्स। इनग्रीडियंट्स जिमें आप कोई चीज़ बनाने है मान लो गोभी सब्जी बनाई है तो जी गोभी आ तो नमक पा रहे आप हल्दी पा रहे हैं सारे इनग्रीडियंट्स ने उन्होंने इनग्रीडियंट्स बोल देंगे है। सो नटमैग वॉज अ हाईली प्राइज्ड एंड कॉस्टली इनग्रीडियंट्स, ये चीज़ इकट्ठी हैगी है ये सारी हाईली प्राइज्ड एंड कॉस्टली इनग्रीडियंट्स इन यूरोपियन कुजीन। कुजीन आप कह दें है रैसपी कह दें कुजीन रैसपी, तो यूरोपियन रैसपी के सब तो कॉस्टली इनग्रीडियंट से इन मिडल एजेस, मिडल एजेस यानी कि पुराने टाइम की गल हो रही है स्पेसीफिकली यानी कि नाम है मैं इन्होंने डिटेल्स तो पता नहीं, टेक्निकल जहा वर्ड है मिडल एजेस मतलब बहुत ही पुराने टाइम के वॉज यूज। हूँ वॉज यूज का मतलब की है जरा नैटमैग इतने चले आ रहा है वॉज का कनैक्शन इस नैटमैग के नाल, नटमैग वॉज यूज एज फ्लेवरिंग मेडिसिनियल एंड प्रजरवेटिव एजेंट, जरा यानी कि फ्लेवरिंग होंगे या यानी कि फ्लेवर बनाना फ्लेवरिंग एजेंट की तरह यूज कराया जाता से। मेडिसिनियल ये कोई यानी कि मेडिकली बेनीफिट हो गए मेडिकल बेनीफिट करके, एंड प्रजरवेटिव एजेंट, प्रजरवेटिव एजेंट की होंगे मान लो हूँ आप बेरका दही खाने है तो दही हफ्ता खराब नहीं होंगे, क्यों नहीं खराब होंगे क्योंकि प्रजरवेटिव पाए होंगे। तो जिम्मे पर नटमैग किसी दाल सब्जी से पैदा होगा उन्होंने एक तरह लंबे समय तक बचा के रखने लिए प्रिजर्व करना किसी बचा प्रजरवेटिव बचाने वाला ऑब्जेक्टिव हो गया बचाने वाला एजेंट, एजेंट मतलब इनग्रीडियंट नू एजेंट कह रहे हैं। थ्रू आउट दिस पीरियड ये सारे पीरियड के हम अगला लाइन पढ़ रहे हैं आप थ्रू आउट दिस पीरियड द अर्ब्स वर द एक्सकलूसिव इंपोर्टर्स ऑफ द स्पाइस टू यूरोप, जो अरब से वह इकलौते एक्सकलूसिव मतलब इकलौते इंपोर्टर से टू द स्पाइस टू यूरोप। एक्सकलूसिव तो थोड़ा एक बार चैक कर लो भी की मीनिंग हो सकता, मेरे हिसाब से एक्सकलूसिव का लेटेस्ट भी मीनिंग हो सकता है, चैक कर लें आप एक मिनट के एक्सकलूसिव एक्सक्लूसिव मीनिंग एक्सक्लूडिंग एंड नॉट एडमिटिंग टू अदर थिंग्स, एक्सक्लूडिंग एक्सक्लूसिव रिस्ट्रिक्टिव टू द पर्सन ग्रुप और एरिया कंसर्न। ठीक है, द कपल हैड एक्सक्लूसिव पोजेशन ऑफ द फ्लैट, वही गल आ गई भी इकलौते एक तरह का इकलौता यदा सोल सोल यानी कि इकलौते ज ओनली मैं थोड़ा कह रहा है एक्सक्लूसिव का मतलब ओनली ही आप लगा सकते हैं भी वह कल ही एक तरह इंपोर्ट करते एक्सक्लूसिव इंपोर्टर टू द स्पाइस टू यूरोप, यानी कि अरब से कल एक्सपोर्ट करते ओनली ओनली एक्सक्लूसिव का मतलब ओनली हो सकता है वो कल इंपोर्टर से। अगला लाइन पढ़ते हैं द दे सोल्ड नटमैग फॉर हाई प्राइजिज टू मर्चेंट बेस्ड इन वीनस, दे सोल्ड नटमैग फॉर हाई प्राइसिस टू मर्चेंट, मर्चेंट उन्होंने व्यापारी बेस्ड इन वीनस, वीनस के शहर का नाम है बहुत ही हाई प्राइज के नटमैग में बेचते से वह
but they never revealed the exact location of the source of this extremely valuable commodity. But par ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਰਿਵੀਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਿਆ, they never revealed ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ the exact location of the source of exact location the source of ਉਸਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ, ਸੋਰਸ ਮਤਲਬ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਕਿਹਦੀ, ਦਿਸ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮਲੀ ਵੈਲੂਏਬਲ ਕਮੋਡਿਟੀ, ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮਲੀ ਵੈਲੂਏਬਲ ਕਮੋਡਿਟੀ ਸੀ, ਚੀਜ਼ ਸੀ, ਕਮੋਡਿਟੀ ਆਪਾਂ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦਾ ਸੋਰਸ ਕੀ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਇਹ। ਦ ਅਰਬ ਵੈਨੇਟੀਅਨ ਦ ਅਰਬ ਵੈਨੇਟੀਅਨ ਡੋਮੀਨੈਂਸ ਆਫ ਦ ਟ੍ਰੇਡ ਫਾਈਨਲੀ ਐਂਡਡ ਇਨ ਡੋਮੀਨੈਂਸ ਹੁੰਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਇਨਫਲੂਐਂਸ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡੋਮੀਨੈਂਸ ਸੀ ਅਰਬ ਅਤੇ ਵੀਟਨਾਮ, ਵੀਨਸ 'ਤੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆ ਦੋਨੇ ਅਰਬ ਅਤੇ ਵੀਟਨਾਮ, ਡੋਮੀਨੈਂਸ ਆਫ ਦ ਟ੍ਰੇਡ, ਟ੍ਰੇਡ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਵਪਾਰ, ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡੋਮੀਨੈਂਸ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਦਬਦਬਾ ਸੀ ਉਹ ਉਦੋਂ ਫਾਈਨਲੀ ਐਂਡ ਹੋਇਆ ਇਨ 1512 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵੈਨ ਦ ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਰੀਚਡ ਦ ਬੰਦਾ ਆਈਲੈਂਡ, ਜਦੋਂ ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਬੰਦਾ ਆਈਲੈਂਡ 'ਤੇ, ਐਂਡ ਬਿਗੇਨ ਐਕਸਪਲੋਇਟਿੰਗ ਇਟਸ ਪ੍ਰੀਸੀਅਸ ਰਿਸੋਰਸਿਸ, ਐਕਸਪਲੋਇਟਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਆ ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਉਹਦਾ ਨਜਾਇਜ਼ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣਾ, ਐਕਸਪਲੋਇਟਿੰਗ ਇਟਸ ਪ੍ਰੀਸੀਅਸ, ਪ੍ਰੀਸੀਅਸ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੀਮਤੀ ਸੋਰਸ, ਪ੍ਰੀਸੀਅਸ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਕੀਮਤੀ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਸੀ, ਬੰਦਾ ਇਟਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਬੰਦਾ ਆਈਲੈਂਡ, ਬੰਦਾ ਆਈਲੈਂਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੀਮਤੀ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫਾਇਦਾ ਚੁੱਕਣਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਓਕੇ, ਆਲਵੇਜ ਇਨ ਡੇਂਜਰ ਆਫ, ਇਹ ਪੈਸੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਨੈਕਸਟ ਪੈਸੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ, ਆਲਵੇਜ ਇਨ ਡੇਂਜਰ ਆਫ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਨੇਬਰਿੰਗ ਸਪੇਨ, ਦ ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਬਿਗੇਨ ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟਿੰਗ ਦੇਅਰ ਸਪਾਈਸ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਟੂ ਡੱਚ ਟ੍ਰੇਡਰਸ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ, ਆਲਵੇਜ਼ ਇਨ ਡੇਂਜਰ ਆਫ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਨੇਬਰਿੰਗ ਸਪੇਨ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਡੇਂਜਰ, ਇਨ ਡੇਂਜਰ ਆਫ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ, ਉਹ ਸਪਾਈਸ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਆਲਵੇਜ਼ ਇਨ ਡੇਂਜਰ ਆਫ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਨੇਬਰਿੰਗ ਸਪੇਨ, ਸਪੇਨ ਤੋਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਦ ਪੁਰਤਗੀਜ਼, ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਦੇ ਨੇਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੇਨ ਸੀ, ਸਪੇਨ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡਰ ਲੱਗਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦਾ। ਦ ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਬਿਗੇਨ ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟਿੰਗ, ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੱਤਾ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਫਿਰ ਉਹ ਗਾਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਧਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਉਹਨੂੰ ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟ ਕਹਿੰਦੇ, ਮੇਨ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਾ ਸਬ ਪਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟ। ਦੇਅਰ ਸਪਾਈਸ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਟੂ ਡੱਚ ਟ੍ਰੇਡ, ਤਾਂ ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਨੇ ਡੱਚ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਬ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣੇ ਸਪਾਈਸ ਨੂੰ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਿਗੇਨ, ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਿਗੇਨ ਟੂ ਫਲੋ ਇਨ ਟੂ ਦ ਨੀਦਰਲੈਂਡਸ ਐਂਡ ਡੱਚ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਫਲੀਟ ਸਵਿਫਟਲੀ ਗਰੂ ਇਨ ਟੂ ਵਨ ਆਫ ਦ ਲਾਰਜੈਸਟ ਇਨ ਦ ਵਰਲਡ। ਜਿਹੜਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਸੀ ਉਹ ਫਲੋ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਨ ਟੂ ਦ ਨੀਦਰਲੈਂਡ। ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਿਗੇਨ, ਬਿਗੇਨ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ ਸੀ, ਬਿਗਿਨ ਬਿਗੈਨ ਬਿਗਨ, ਬਿਗੇਨ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਟੂ ਫਲੋ ਇਨ ਟੂ ਦ ਨੀਦਰਲੈਂਡ, ਨੀਦਰਲੈਂਡ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਆ, ਐਂਡ ਦ ਡੱਚ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਫਲੀਟ, ਜਿਹੜਾ ਡੱਚ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਫਲੀਟ ਸੀ। ਹੁਣ ਡੱਚ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਫਲੀਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਫਲੀਟ ਆਪਾਂ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਲੀਟ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ। ਫਲੀਟ ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਜਹਾਜ਼ ਆਪਣੇ ਸਮੁੰਦਰੀ ਜਹਾਜ਼ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਥਰੂ ਹੀ ਟ੍ਰੇਡ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਦ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਫਲੀਟ, ਫਲੀਟ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਸਵਿਫਟਲੀ, ਸਵਿਫਟ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿਵੇਂ ਗੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸਵਿਫਟ, ਸਵਿਫਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇਜ਼ੀ, ਸਵਿਫਟ ਮਤਲਬ ਤੇਜ਼ੀ। ਤਾਂ ਡੱਚ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਫਲੀਟ ਸਵਿਫਟਲੀ ਗਰਿਊ ਇਨ ਟੂ ਵਨ ਆਫ ਦ ਲਾਰਜੈਸਟ ਇਨ ਦ ਵਰਲਡ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਡੱਚ ਦਾ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਰੁੱਪ ਸੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਵਧਿਆ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਦ ਡੱਚ ਕੁਆਇਟਲੀ ਗੇਨਡ ਕੰਟਰੋਲ ਆਫ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦ ਸ਼ਿਪਿੰਗ, ਤਾਂ ਡੱਚ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਪੁਰਤਗੀਜ਼ ਨੇ ਡੱਚ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ,
बाद च डच वाले नूं फायदा होण लग गया तां उन्होंने अपना बहुत वड्डा जाने कि फ्लीट बना लिया, बहुत वड्डा ग्रुप बना लिया। तां डच ने फिर सारा गेन कर लिया कंट्रोल नूं। द डच क्वाइटली गेन्ड कंट्रोल ऑफ मोस्ट ऑफ द शिपिंग एंड ट्रेडिंग ऑफ स्पाइसिस इन नॉर्दन यूरोप। नॉर्दन यूरोप दे विच जिन्ना भी मीनज स्पाइस नूं डिस्ट्रीब्यूट कराया जा रहा सी, भेजा जा रहा सी स्पाइस, मतलब मिर्चा नूं, मिर्चा वाला व्यापार सी, वह सारा डच दे कंट्रोल चला गया सी। दैन इन 1580 1580 दे विच पुर्तगल फैल अंडर स्पैनिश रूल। तो जो पुर्तगल सी, जो पुर्तगल कंट्री सी, वह स्पैनिश दे अंडर चला गया, स्पैनिश रूल दे अंडर चला गया। एंड बाय द एंड ऑफ द 16th सेंचुरी बाय द एंड ऑफ द 16th सेंचुरी डच फाउंड दैमसेल्व लॉक्ड आउट ऑफ द मार्केट। तो 16th सेंचुरी के एंड तक की होया, जो डच से उन्होंने यानी कि लग्या लॉक्ड आउट ऑफ द मार्केट। लॉक्ड आउट का मतलब हो गया वो मार्केट तो बाहर निकल गए, यही मतलब होना चाहिए। वैसे डच फाउंड दैमसेल्व लॉक्ड आउट ऑफ द मार्केट, यही वैसे कोई होर भी टेढ़ा मीनिंग हो सकता है, चैक करना पैना। लॉक्ड आउट का मतलब की है, देखने लग रहा कि वो मार्केट तो ज़्यादा बाहर हो गए है, या फिर यह भी हो सकता कि वो मार्केट के पूरा उन्होंने यानी कि पैर जमा लिया है। हम लॉक्ड आउट का मीनिंग चैक करना पैना, गूगल के पास चैक कर लेने हैं। एज प्राइसिस ऑफ पेपर नटमैग एंड अदर स्पाइसिस शोड अक्रॉस यूरोप। शोड हों बदना, बहुत तेजी बदना, दैट इज कॉल्ड सोड। तो जे पेपर, पेपर काली मिर्च में कह देंगे, नटमैग भी स्पाइस, जो अदर स्पाइस ने उन्होंने जो प्राइस से बहुत ज़्यादा बढ़िया। दे डिसाइड टू फाइट बैक, तो उन्होंने डिसाइड कर बैक कर दे, मतलब डच हो गए। फिर डच का यानी एक बार मार्केट के कंट्रोल खत्म हो गया से जो पुर्तगाल ने स्पैनिश रूल लग्या, तो लॉकडाउन का मतलब उ हो गया भी उन्होंने कंट्रोल खत्म हो गया सी। पर दे फिर उन्होंने डिसाइड कर फाइट बैक करने के लिए। ठीक है जी। सो लॉकड लॉकआउट का मीनिंग मैं तुम दस रहा सी, तो जो मीनिंग आप उत्तर गैस लगा रहे थे सेम ही मीनिंग है लॉकआउट का। लॉकआउट होंगे किसी चीज़ में किसी चीज़ तो बाहर कर देना। कीप समवन आउट ऑफ अ रूम और अ बिल्डिंग बाय लॉकिंग द डोर, भी किसी नूं किसी बिल्डिंग तो बाहर रखना, दैट इज़ कॉल्ड लॉकआउट। ठीक है जी। तो ठीक सी जो आप मीनिंग कर रहे थे ना, फाइन। चलो आप अपने पैसे तो चलते हैं। नेक्स्ट पैसे पढ़ते हैं, दैट इज नेक्स्ट पैसे पढ़ते हैं, दैट इज दिस वन। इन 1602 डच मर्चेंट्स फाउंडड द वी ओ सी। जे डच मर्चेंट, मर्चेंट व्यापारी कह देंगे, जे डच मर्चेंट से उन्होंने वी ओ सी फाउंड करया, अ ट्रेडिंग कारपोरेशन बैटर नोन एज द डच ईस्ट इंडिया कंपनी। यानी कि वी ओ सी हैगा कि सी एक ट्रेडिंग कारपोरेशन सी। कारपोरेशन का मतलब कंपनी हुंदा, ट्रेड का हुंदा व्यापार, व्यापार व्यापारक कंपनी बनाई इन्होंने। बैटर नोन है जिहड़ी ज़्यादातर जानी जाती सी डच ईस्ट इंडिया कंपनी, डच ईस्ट इंडिया कंपनी। बाय 1617 द वी ओ सी वॉज द रिचेस्ट कमर्शियल ऑपरेशन इन द वर्ल्ड। जिहड़ी वी ओ सी थी वो रिचेस्ट सब तो ज़्यादा अमीर कमर्शियल ऑपरेशन इन द वर्ल्ड। ऑपरेशन मतलब तुम कह लो तरह की कंपनी सी जी, सब तो ज़्यादा रिचेस्ट कंपनी सी उस टाइम वर्ल्ड इन द वर्ल्ड। द कंपनी हैड 50,000 इंप्लॉयज वर्ल्ड वाइड विद अ प्राइवेट आर्मी ऑफ 30 मैन एंड अ फ्लीट ऑफ 200 ships। तो जी यानी कि कंपनी सी, द कंपनी हैड मतलब हैगे सी, हैव आई हैव अ कार, मेरे को एक कार है, आई हैड अ कार, मेरे को एक कार सी। ठीक है, तो इतने हैड इस तरह लाया, द कंपनी हैड इतने यानी कि हैड हैल्पिंग वर्ब नहीं है, इतने मेन वर्ब हैव, हैड हैड। ठीक है, हैव होंगी पोजेशन। द कंपनी हैड
50,000 इंप्लॉयज, 50,000 उन्होंने को इंप्लॉयज सी विद द प्राइवेट आर्मी ऑफ, उन्होंने को प्राइवेट आर्मी भी सी जिस 30,000 मैन सी, आर्मी मैन सी, अ फ्लीट ऑफ 200 ships। फ्लीट मैं तुम्हें दसिया सी ग्रुप नू, यानी कि फ्लीट कहते हैं जहाज़ों के ग्रुप नू, तो 200 जहाज़ों का ग्रुप ग्रुप से एक। एट द सेम टाइम, अगले लाइन पढ़ते हैं जी, एट द सेम टाइम थाउजेंड्स ऑफ पीपल अक्रॉस यूरोप वर डाइंग ऑफ प्लेग। सेम टाइम उत्ते उस टाइम प्लेग एक बीमारी फैली हुई सी, तो यूरोप दे विच बहुत सारे लोग सी जिहड़े प्लेग करके मर रहे सी। एट द सेम टाइम थाउजेंड्स ऑफ पीपल अक्रॉस यूरोप, यूरोप दे विच वर डाइंग, मर रहे सी ऑफ द प्लेग, प्लेग करके। अ हाईली कंटेजियस एंड डेडली डिजीज, बहुत ज़्यादा कंटेजियस थी, कंटेजियस जिमें कंटेजियस होंगी है जी एक दूजे के उत्ते फैलन वाली हो, सूत सूह सूत की बीमारी, जिमें जी करोना से कंटेजियस डिजीज सी जी एक दूजे को फैलती सी। कंटेजियस एंड डेडली डिजीज, डिजीज डिजीज बीमारी कहते हैं, डेडली जी मारू डिजीज होंगी है। डॉक्टर वर डेस्परेट फॉर, अगला लाइन पढ़ते हैं, डॉक्टर वर डेस्परेट फॉर अ वे टू स्टॉप द स्प्रेड ऑफ दिस डिजीज। ये डॉक्टर से डेस्परेट से, डेस्परेट होंगे कि किसी चीज़ की अपन बहुत ज़्यादा जरूरत हो, जिम्मे डेस्परेट हो कि थोड़े राइटिंग जो स्कोर आ जाए, ठीक है जी। तो डॉक्टर वर डेस्परेट फॉर अ वे टू स्टॉप द स्प्रेड ऑफ दिस डिजीज, यानी कि डेस्परेट से डॉक्टर वर डेस्परेट फॉर द वे टू स्टॉप, यानी कि उस रस्ते दे लिए डेस्परेट से कि किमें वो इस डिजीज के स्प्रेड न रोक सकन जी प्लेग फैली हुई सी। दे डिसाइडेड नटमैग हेल्ड द क्योर, उन्होंने लग्या दे डिसाइडेड जी नटमैग सी क्योर हैगा, क्योर हों इलाज, क्योर की हों इलाज, तो दे डिसाइडेड नटमैग हेल्ड द क्योर कि नटमैग को क्योर हैगा सी। एवरीबॉडी वॉन्टड नटमैग, इस करके की होया हर कोई बंदा नटमैग की भाल दे विच लग गया, चाहता सी कि नटमैग हो गया। एंड मैनी वर विलिंग टू स्पेयर नो एक्सपेंस टू हैव इट, एवरीबॉडी वॉन्टड नटमैग, हर एक नटमैग चाहती सी। एंड मैनी वर विलिंग टू स्पेयर नो एक्सपेंस टू हैव इट, ये बड़ा इंट्रस्टिंग है, इतने इन्होंने बड़ा तकड़ी इंग्लिश यूज़ करी है। विलिंग विल ने अपना विल जरा यूज करते हैं, एक तो विल हैल्पिंग वर्ब हों, एक विल का मतलब होंगे हैगा या कि इच्छा, तो यानी कि मैनी पी मैनी वर विलिंग, बहुत सारे लोग इच्छुक सी टू स्पेयर नो एक्सपेंस, टू स्पेयर नो एक्सपेंस, ये बड़ा इंट्रस्टिंग है, स्पेयर नो एक्सपेंस इकट्ठा फ्रेज है। टू स्पेयर नो एक्सपेंस का मतलब की सी भी वह जिन्ना मर्जी पैसा देन नू मींज रेडी सी, वो हर हालत दे विच यानी कि नटमैग नू लेना चाहते सी। तुसी जे टू स्पेयर नो एक्सपेंस नू गूगल दे सर्च करके देखो तो की मीनिंग निकलता हैगा, बड़ा इंट्रस्टिंग है। देखने नू ये लगता कि वह खर्चा नहीं सी करना चाहते, पर दा मतलब उल्टा हैगा कि वह कोई भी खर्चा करन नू तैयार सी, टू हैव इट, उन्हूं लैन दे ली नटमैग नू लैन दे ली। नटमैग बाउट फॉर अ फ्यू पैनीज इन इंडोनेशिया, इंडोनेशिया दे विच बहुत ही पैनी हुंदा, यानी कि आप जिवें उन्हूं कह देने आप पैसे नू कह देने डॉलर जिहड़ा पैसा हुंदा उन्हूं पैनी कहते हैं। तो नटमैग भी बहुत थोड़े पैसे इत्थे खरीदी जा सकती सी इंडोनेशिया च, कुड बी सोल्ड फॉर 68,000 टाइम्स इट्स ओरिजिनल कॉस्ट, तो ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ द लंडन, तो लंडन से जाके यानी कि 68,000 गुणा महंगी हो जाती सी लंडन दे विच जाके, कुड बी सोल्ड की जा सकती सी यानी कि इन्नी ज़्यादा महंगी। द ओनली प्रॉब्लम वाज शॉर्ट सप्लाई, क्यों इन्नी यानी कि प्रॉब्लम सी क्योंकि सप्लाई की बड़ी शॉर्ट सी। द ओनली प्रॉब्लम वाज द शॉर्ट सप्लाई एंड दैट्स वेयर द डच फाउंड देयर अपॉर्चुनिटी, तो ये वो जगह से जिथे उन्होंने अपॉर्चुनिटी मिली हैगी। सो ओके नेक्स्ट पैरा इज द बंदा आईलैंड वर रूल बाय, द बंदा आईलैंड वर रूल्ड बाय लोकल सुल्तान्स हु इंसिस्टेड ऑन मेंटेनिंग न्यूट्रल ट्रेनिंग पॉलिसी टूवर्ड्स फॉरन पावर्स। जो बंदा ट्री का नाम से
बंदा जरा आइलैंड का नाम से रूल्ड, रूल्ड होंगे जिम्मे हम अपना अपना जरा इंडिया हैगा वो बीजेपी कंट्री द्वारा रूल कराया जा रहा हैगा। ठीक है, रूल करना किसी के उत्ते हुकूमत करनी, ठीक है जी। सो द बंदा आइलैंड वर रूल्ड बाय लोकल सुल्तान, सुल्तान जो लोकल सुल्तान से जोड़े उन्होंने द्वारा रूल कराया जाता से। हू ये जरा हूँ हु ये सुल्तान दे उत्ते अपना एक लैक्चर हैगा एडजेक्टिव क्लॉज उत्ते, मैं ऑनलाइन लैक्चर अवेलेबल हैगा ग्रामर का लैक्चर, बाकी क्लास ही मैं करवाऊँगा। ये हम सु जरा हु इतों लैके इत तक ना, ये हु तो लैके ऐसे तक इकट्ठा हैगा, तो ये हु की कर रहे सुल्तान डिस्क्राइब कर रहे हैं बंदा। आइलैंड वर रूल्ड बाय लोकल सुल्तान, लोकल सुल्तान द्वारा रूल करे जाते जोड़े वो बंदा आइलैंड से, वो जो सुल्तान से वो इंसिस्ट करते थे। इंसिस्ट करना होंगे या किसी चीज़ को फोर्स करना, यानी कि एनकरेज करना एक तरह का, ऑन मेंटेनिंग अ न्यूट्रल ट्रेडिंग पॉलिसी। न्यूट्रल ट्रेडिंग पॉलिसी न्यूट्रल होंगी है कि सारे नू बराबर दा यानी कि हक देना, न्यूट्रल आप कहने बराबर। न्यूट्रल ट्रेडिंग पॉलिसी टुवर्ड्स फॉरन पावर, फॉरन होंगे या जो दूसरिया मुल्कों दी पावर, दूसरे मुल्कों दी शक्तियां। दिस अलाउड दैम टू अवॉयड द प्रेजेंस ऑफ, अगला लाइन पढ़ते हैं आप, दिस अलाउड दैम टू प्रोवाइड द प्रेजेंस ऑफ पोर्टुगीज और स्पेनिश ट्रूप्स ऑन देयर सॉयल, बट इट ऑल्सो लैफ्ट दैम अनप्रोटेक्टेड फ्रॉम अदर इनवेडर्स। ठीक है जी, हुण दिस अलाउड दैम जी उन्होंने जन के पॉलिसी सी कि आप सारे नू बराबर अधिकार देने है, जी पॉलिसी सी ट्रेडिंग पॉलिसी भी जी नैटमैग स्पाइस से उतों ले जाने दो बराबर बन बन के देंगे जी सारे। दिस अलाउड दैम टू अवॉयड द, अवॉयड हों किसी यानी कि मना करना किसी चीज़ से, बचाना किसी चीज़ तो। दिस अलाउड दैम टू अवॉयड द प्रेजेंस ऑफ पोर्टुगीज एंड स्पेनिश ट्रूप्स, ट्रूप्स होंगे ने जो आर्मी के ग्रुप होंगे, आर्मी की टोली होंगी है, तो जी पॉलिसी सी उदे करके यानी कि जो पोर्टुगीज ते स्पेनिश सी वह यानी कि उतों दूर रहते, उन्होंने प्रेजेंस नहीं सी हो पाती आइलैंड, आइलैंड के उत्ते ऑन देयर सॉयल उन्होंने धरती से। बट इट ऑलसो लैफ्ट दैम, पर इन्हें की करया दैम अनप्रोटेक्टेड फ्रॉम अदर इनवेडर, पर जोड़े अदर इनवेडर से, इनवेडर होंगे दखल अंदाज करने वाले जो होर के उत्ते आना चाहते सी, जो होर यानी कि इनवेडर से उन्होंने अनप्रोटेक्टेड हो गया वो, जदों मीन जो वो आते चले जाते ट्रूप्स बंदा आइलैंड तो रेंदे नहीं सी है, तो एक तरह की उन्होंने अपनी प्रोटेक्शन आप ही करनी पैनी सी। जो किसी को कहें भी तू साड़ी प्रोटेक्ट कर, फिर वो यानी कि मलकीयत बन जानी सी उत्ते। इन 1621 द डच अराइवड एंड टुक ओवर, फिर 1621 के डच आए तो उन्होंने उत्थे सारा कंट्रोल कर लिया है। वंस सिक्योरली इन कंट्रोल ऑफ बंदास द डच वेंट टू वर्क, ये आगे लाइन हैगी है, वंस सिक्योरली इन कंट्रोल ऑफ बंदास द डच वेंट टू वर्क प्रोटेक्टिंग देयर न्यू इन्वेस्टमेंट। वंस सिक्योरली इन कंट्रोल ऑफ बंदास, यानी कि जोड़े बंदास से जो डच का पूरा कंट्रोल हो गया ना, तो वेंट टू वर्क प्रोटेक्टिंग देयर न्यू इन्वेस्टमेंट, फिर उन्हों काम करन लग गए उन्हों प्रोटेक्ट करन लई बंदास नू, जिहड़े यानी कि प्रोटेक्ट हुंदा बचाउणा, न्यू इन्वेस्टमेंट जो उन्होंने उत्थे इन्वेस्टमेंट करी सी। दे कॉन्सनट्रेटड ऑल नटमैग प्रोटेक्शन इन टू अ फ्यू ईजली गार्डड एरियाज, दे कॉन्सनट्रेटड ऑन ऑल नटमैग प्रोटेक्शन इन टू अ फ्यू ईजली गार्डड एरिया। उन्होंने की कराया भी कॉन्सनट्रेट हुंदा, उन्होंने फोकस कराया कि जो सारे नटमैग की प्रोटेक्शन सी ओ इन टू फ्यू ईजली गाइडड एरिया, गार्डड हों भी जिन्होंने आप गार्ड कर सके, जिम्मे सिक्योरिटी गार्ड कह दें भी। उन्होंने की कराया कॉन्सनट्रेट कर लिया नटमैग प्रोडक्शन इन टू फ्यू ईजली गार्डड एरिया, किसी थोड़ी जगह के उत्ते जिन्होंने ईजली गार्ड कराया जा सकता है, उत्थे उन्होंने इकट्ठे कर लिया एक तरह के। अपरूटिंग एंड डिस्ट्रॉइंग एनी ट्री आउटसाइड द प्लांटेशन जोन, जो भी उन्होंने प्लांटेशन जोन से उन्होंने उतों अपरूट कर लिया, चक लिया उतों नटमैग ट्री, अपरूट हों पट के लै जाना, जो आप मूली पटते हैं तो मूली में आप अपरूट करते हैं, डिस्ट्रॉय उन्होंने डिस्ट्रॉय करते जो उन्होंने प्लांटेशन जोन से। एनी वन काउट ग्रोइंग नटमैग सीडिंग एंड कैरिंग सीड्स विदाउट द प्रोपर अथॉरिटी वॉज सिवियरली पनिश्ड, जे कोई भी बंदा जानि के फड़े जाता सी यानी कि नटमैग
सीड करता जां उन्हां नूं कैरी करता तां उहदे उत्ते बहुत ज़्यादा पनिशमेंट की जाती सी, उहनूं पनिश करिया जाता, सवीरली पनिश करिया जाता सी। इन एडिशन ऑल एक्सपोर्टर नटमैग वॉज कवर्ड विद लाइम, जिहड़ा भी यानी कि नटमैग एक्सपोर्ट कराया जाता सी दूसरे मुल्कों में भेजा जाता सी। इन एडिशन ऑल नटमैग ऑल एक्सपोर्टर नटमैग वॉज कवर्ड विद लाइम, लाइम हुंदा या कोई कैमिकल हैगा या टू मेक श्योर देयर वॉज नो चांस टू फर्टाइल सीड। फर्टाइल सीड हुंदा जिहड़ा उपजाऊ सीड होवे, भी उन्होंने जाने कि जो बाहर एक्सपोर्ट करते नटमैग वो भी वह कैमिकल पाते भी वह अगे जाके बंदा उन्होंने ग्रो ना कर सके। विच कुड बी ग्रोन एल्सवेयर वुड लीव द आईलैंड, विच कुड बी ग्रोन एल्सवेयर वुड लीव द आईलैंड। ठीक है जी, दोबारा तो पढ़ता है मैं। इन एडिशन ऑल एक्सपोर्टर नटमैग वॉज कवर्ड विद लाइम to make sure there was no chance to fertile seed which could be grown elsewhere would leave the island, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਈਲੈਂਡ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਟਮੈਗ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਲ ਕੈਮੀਕਲ ਲਗਾਉਂਦੇ ਸੀ ਵੀ ਤਾਂ ਜੋ ਕਿਤੇ ਵੀ ਫਰਟਾਈਲ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਉਹ ਗਰੋ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜਾ ਸਕੇ ਨਟਮੈਗ। ਦੇਰ ਵਾਜ ਓਨਲੀ ਵਨ ਅਬਸਟੈਕਲ, ਅਗਲਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। There was only one obstacle to Dutch domination, and Dutch the domination si onu sirf ek obstacle si, one of the Banda islands jinne vi Banda ko kafi group of utthe island si tapu si unna vich ek tapu a silver of land of called run nu run di land kehnde hege run ja apa run bol lo inu a silver of land of run only 3 kilometer long by less than 1 kilometer wide, ਜਿਹੜੀ ਕਿ 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੰਬੀ ਸੀ ਅਤੇ 1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਚੌੜਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਟਾਪੂ ਸੀ। ਵਾਜ ਅੰਡਰ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਆਫ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਟਾਪੂ। ਆਫਟਰ ਡਿਕੇਡਸ ਆਫ ਫਾਈਟਿੰਗ ਫਾਰ ਕੰਟਰੋਲ ਆਫ ਦਿਸ ਟਾਈਨੀ ਆਈਲੈਂਡ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਫਟਰ ਡਿਕੇਡ, ਡਿਕੇਡ ਹੁੰਦਾ 10 ਸਾਲ, 10 ਸਾਲ ਡਿਕੇਡ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਡਿਕੇਡ 'ਚ ਕਈ ਕਈ ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੱਕ, ਯਾਨੀ ਕਈ ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੱਕ ਉਹ ਇਸਦੇ ਲਈ ਲੜਦੇ ਰਹੇ। After decade of fighting for control of this tiny island, the Dutch and British arrived at a compromise settlement. ਤਾਂ ਕਈ ਸਾਲ ਉਹ ਲੜਦੇ ਰਹੇ, ਕਈ ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੱਕ ਲੜਦੇ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਲੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਇੱਕ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਸੈਟਲਮੈਂਟ 'ਤੇ ਆਏ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਕਰਿਆ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਦ ਟ੍ਰੀਟੀ ਆਫ ਬਰੀਡਾ, ਇਹਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟੀ ਆਫ ਬਰੀਡਾ ਕਹਿੰਦੇ, ਟ੍ਰੀਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪੋਲਿਸੀ, ਸੰਧੀ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸੰਧੀ ਕਰੀ ਇਨ 1667 intent of securing their hold over every nutmeg production island, intent on securing their hold over every nutmeg production island, the Dutch offered a trade, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਆਈਲੈਂਡ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਡੱਚ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪੋਲਿਸੀ, ਇੱਕ ਆਫਰ ਕਰੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਕਰ ਲਓ, ਇਫ ਦਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਵੁੱਡ ਲੀਵ, ਸੋਰੀ ਇਫ ਦਾ ਇਫ ਮੈਂ ਗਲਤ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ, if the British would give them the island of Run, ye yani ke British unhan nu Run da island de dende ha, they would in turn give Britain a distant and much less valuable island in North America, te yani ke oh unhan nu ik hor island de denge North America de vich jehda si, the British agree, the British ude utte kiya agree ho gaya is sandhi de utte, that other island was Manhattan us island ka naam si, which is how New Amsterdam became New York, yani ke jo later on New York ban gaya si, aake jehda eh new yani ke island si te phir oh New York ban gaya si baad de vich aake. The Dutch now had a monopoly over the nutmeg trade which would last for another century. Monopoly hundi hai dabdaba, yani ke ਫਿਰ ਡੱਚ ਦੇ ਕੋਲ ਮਨੋਪਲੀ ਆ ਗਈ ਸੀ, ਦਬਦਬਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਨਟਮੈਗ ਟ੍ਰੇਡ ਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕਈ ਇੱਕ ਸੈਂਚੁਰੀਆਂ ਤੱਕ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਓਕੇ ਸੋ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਐਸੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦੈਨ ਇਨ 1770 ਅ ਫਰੈਂਚਮੈਨ ਨੇਮਡ ਪੀਰੀ ਪੋਇਵਰੀ ਸਕਸੈਸਫੁਲੀ ਸਮਗਲਡ ਨਟਮੈਗ ਪਲਾਂਟਸ ਟੂ
सेफ्टी इन मॉरिशियस एंड आइलैंड ऑफ द कोस्ट ऑफ अफ्रीका। ठीक है जी, ये अपना नेक्स्ट जरा ये अपना नेक्स्ट आएगा। देन इन 1770 अ फ्रेंचमैन नेम्ड ये बंदे का नाम से उदा पैरी पोरवरी जो भी हैगा दा नाम सक्सेसफुली समगल्ड नटमैग प्लांट्स टू सेफ्टी इन मॉरिशियस एंड आइलैंड ऑफ द कोस्ट अफ्रीका। समगल्ड होंदा किसी चीज़ नू ट्रांस इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करना या ट्रांसपोर्ट करना एक जगह तो दूसरी जगह इलीगली किसी चीज़ को अपने ट्रांसपोर्ट करना। सो 1770 दे विच कोई फ्रेंचमैन सी कोई बंदा सी जिन्हें यानी कि सक्सेसफुली नटमैग प्लांट नू किसी होर कंट्री दे विच यानी कि उन्हू समगल्ड नटमैग प्लांट्स टू सेफ्टी इन मॉरिशियस एंड आइलैंड ऑफ द कोस्ट अफ्रीका। सम ऑफ दीज वर लेटर एक्सपोर्टेड टू द करेबियन। इन्हों कुछ लेटर बाद लेटर हों बाद एक्सपोर्ट हों किसी दूसरे मुल्क भेजना टू करेबियन वैसट इंडीज कोई वैसट इंडीज में कहते वैसे करेबियन वेयर दे थ्राइवड जिथे वो बधे फुले थ्राइवड हों बधना फुलना वेयर दे थ्राइवड स्पैशली ऑन द आइलैंड ऑफ ग्रीनाडा कोई आइलैंड सी उदे उत्ते बहुत ज़्यादा बधे फुले। नैक्सट थ्राइव का मतलब हों बधना फुलना। नैक्सट इन 1778 अ वॉलकैनिक अरप्शन वॉलकैनिक वॉलकैनो हों ज्वालामुखी वॉलकैनिक अरप्शन जानि कि ज्वालामुखी फटिया इन बंदा रीजन दे विच बंदा जिहड़ा टापू सी कॉज्ड अ सुनामी उहदे करके सुनामी आई कॉज्ड अ सुनामी दैट वाइपड आउट हाफ ऑफ द नैटमैग दैट वाइपड आउट हाफ ऑफ द नैटमैग ग्रोव्स जो भी नटमैग ट्री दे यानी कि सी उन्हें वाइप आउट करते ख़त्म करते डिसपीयर करते। फाइनली इन 1809 द ब्रिटिश रिटर्न टू इंडोनेशिया जिहड़े ब्रिटिश सी वह वापस आ गए टू इंडोनेशिया ब्रिटिश रिटर्न टू इंडोनेशिया सीज्ड द बंदा आइलैंड बाय फोर्स उन्होंने बंदा आइलैंड यानी कि सीज करता बाय फोर्स। They returned the island to the Dutch. Dutch nu unna ne dwara to yani ke island wapas kar deta but not before transplanting hundreds of nutmeg par is to pehla nahi jadon tak yani ke unna ne transplant karte hundreds of nutmeg seedling बहुत सारे जेडे सिडलिंग होंगे यानी कि छोटे पौद्या सिडलिंग कह देंगे टू प्लांटेशन इन सैवरल लोकेशन अक्रॉस साउथ सदर्न एजिया के बहुत समय उन्होंने प्लांट को ट्रांसपोर्ट करता। दे रिटर्न द आइलैंड टू द डच इन 1870 उन्होंने डच न रिटर्न करता जो आइलैंड से ब्रिटिश ने पहला कब्जा कर लिया से बट नॉट बिफोर पर इस तो पहला नहीं कर उन्होंने रिटर्न यानी कि उनका कहना मतलब से कि नॉट बिफोर भी उन्ना टाइम उन्होंने उन्होंने रिटर्न नहीं कर जदों तक ट्रांसप्लांटिंग हंड्रड्स ऑफ नटमैग सेटलिंग बहुत सारिया जिहड़िया छोटे पौधे से नटमैग ट्री दे उन्होंने ट्रांसपोर्ट करता टू प्लांटेशन करने लिए इन सैवरल लोकेशंस अक्रॉस सदर्न एशिया के यानी कि उन्हें ट्रांसप्लांट करते।
डच नटमैग मोनोपोली वॉज ओवर। फिर जी डच की नटमैग की मोनोपोली से खत्म हो गई सी। द डच नटमैग मोनोपोली वॉज ओवर। मोनोपोली शब्द बहुत रिपीट होता, मोनोपोली का दबदबा, जो डच का यानी कि दबदबा से नटमैग की मोनोपोली लैके वो खत्म हो गया से। टुडे नटमैग इज ग्रोन इन इंडोनेशिया। अज की घड़ी में नटमैग इंडोनेशिया ग्रोन कराया जाता, करेबियन इंडिया दे विच कराया जाता, मलेशिया च कराया जाता, पपाया न्यू गुनिया यह कंट्री के नाम ने श्रीलंका च कराया जाता है। वर्ल्ड नटमैग प्रोडक्शन इज एसटीमेटड टू एवरेज बिटवीन, जी वर्ल्ड की यानी कि एसटीमेटड एवरेज हैगी नटमैग की वह बिटवीन हैगी 10,000 to 12,000 tons पर ईयर एक साल के। ठीक है, सो दैट्स ऑल फॉर दिस पैसेज। तो इस तो बाद आप हम मैं क्वेश्चनों की पंजाबी करके दसदा है। वैसे आई रेकमेंड कि तुम क्वेश्चनों की पंजाबी ना देखो, तुम अपने आप क्वेश्चनों के आंसर लभन की कोशिश करो, पैसेज थॉरली पढ़ो शुरू तो लेके एंड तक, तो फिर क्वेश्चनों के आंसर लभन की कोशिश करो। मेरी टेक्नीक की हैगी है क्वेश्चनों आंसर लभन की, पहला तुसी सिर्फ एक पैसेज अद्धा पैसे पढ़ना, फिर तुसी ट्रू फॉल्स या जो भी फिलिंग की ब्लैंक्स आ, ये दो फिलिंग की ब्लैंक्स के आंसर लभन की कोशिश करनी है कि नहीं है, नाल दी नाल सुनने ट्रू फॉल्स पर भी निगाह रखनी है कि इस ट्रू फॉल्स की गल चल रही है या फिर नहीं चल रही है। ठीक है जी, हम मैं थोड़ा दी पंजाबी करके दस देना क्वेश्चनों की भी। द लीव्स ऑफ द ट्री आर डैश इन शेप। लीव्स पत्ते होंगे, ट्री जे ट्री के यानी कि पत्ते किस शेप के होंगे पर दसना है। द डैश सराउंड्स द फ्रूट एंड ब्रीक्स ओपन वैन द फ्रूट इज राइप। जरा कुछ कुछ चीज़ आ वह पत्तिया सराउंड करती हैगी, पत्तिया घेरती हैगी, सराउंड होंगे घेरना। द फ्रूट फ्रूट न घेर के रखती है वह। द ब्रीक्स ब्रीक्स ओपन, ब्रीक्स का मतलब नहीं मैं पता की होंगे, ब्रीक्स मैं दरार में भी कह सकते हैं। ओपन वैन द फ्रूट राइप, राइप होंगे पकना, जो फ्रूट पक जाता है तो ब्रीक्स की है ओपन हो जाती हैगी। द डैश जिमें ब्रीक आप आड़ू के नहीं होंगे, आड़ू बच्चे शेप जी बनी होंगी उसकी गल हो रही हैगी है। द डैश इज यूज टू प्रोड्यूस द स्पाइस नटमैग। कोई चीज़ यूज करी जाती है टू प्रोड्यूस द स्पाइस नटमैग, नटमैग स्पाइस में प्रोड्यूस करने लिए कोई चीज़ यूज करी जाती है, चीज़ देखनी हैगी भी की हैगी है। द कवरिंग नोन एज एरल इज यूज टू प्रोड्यूस, कोई कवरिंग हैगी है जिन्हों एरल कहते हैं वो यूज करी जाती है टू प्रोड्यूस, की प्रोड्यूस करने लिए वो आप लभनी हैगी है। द ट्री हैज़ येलो फ्लावर दैन फ्रूट्स, ट्री के येलो फ्लावर फ्लावर दैन फ्रूट है। ट्रू फॉल्स से आ जाओ। इन द मिडल एज मोस्ट यूरोपियंस न्यू वेयर नटमैग वॉज ग्रोन। मिडल एज के मिडल एज किसी पुराने टाइम की गल हो गई हैगी है, तो ज़्यादातर जो यूरोपियन से मोस्ट ऑफ द यूरोपियनस न्यू उन्होंने पता सी कि वेयर नटमैग वॉज ग्रोन, नटमैग कितने ग्रोन कराया जाता, एवं तो सर्कल भी लगा सकते हैं। मोस्ट यूरोपन ज़्यादातर यूरोपियन पता सी, न्यू पता सी सैकेंड फॉर्म ऑफ वेयर नटमैग वॉज ग्रोन, नटमैग कितने ग्रोन कराया जाता सी। द वी ओ सी, द वी ओ सी ए वॉज द वर्ल्ड फर्स्ट मेजर ट्रेडिंग कंपनी। यह जी जानि कि वी ओ सी सी दुनिया की सब तो पहली मेजर ट्रेडिंग कंपनी सी, पहली वर्ल्ड फर्स्ट मेजर ट्रेडिंग कंपनी, फर्स्ट भी सी ते मेजर भी सी, फर्स्ट मेजर ट्रेडिंग कंपनी। नैक्सट इज फॉलोइंग द ट्रीटी ऑफ ऑफ ब्रेडा, ब्रेडा की ट्रीटी नू फॉलो करते हुए द डच हैड कंट्रोल ऑफ ऑफ ऑल द आइलैंड वेयर नटमैग ग्रू। जरा डच से उन्होंने को ट्रीटी उन्होंने फॉलो करया, ट्रीटी होंगे संधि, संधि नू फॉलो करते हुए मतलब डच को सारे आइलैंड का कंट्रोल से जिथे नटमैग ग्रो होंगे। सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो टिल द एंड। वैसे मैं उम्मीद नहीं कोई बच्चा इन लेट तक इस वीडियो में देखूगा, फिर भी जो तुम वीडियो इस एंड तक देखी है तो आई वुड लव टू नो योर नेम, कैंडली कमेंट करके जरूर दसो कि तुम इस वीडियो इस एंड तक देखे है।